वालेकुम नाजरीन, अलीज़ रेसिपीज़ की तरफ से मैं हूं आपका भाई, आपका दोस्त, आपकी खिदमत में हाजिर हूं। नाजरीन, आज हम बनाने जा रहे हैं स्पाइसी स्टीम चिकन ड्रम स्टिक्स। नाजरीन, इसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए वो हमने लेग पीस ड्रम स्टिक्स लिए हैं 8 अदद। इनका वज़न तकरीबन 1.25 किलो है। दही हमने ली है तकरीबन 2 बड़े चम्मच। टोमेटो केचप हमने ली है तकरीबन 2 चम्मच। फिर हमने लिया है ओरिगानो 1 चाय का चम्मच, सोया सॉस 1 चाय का चम्मच, चिली रेड चिली 1 चाय का चम्मच, विनेगर 1 चाय का चम्मच, चिली फ्लेक्स 1 चाय का चम्मच, काली मिर्च 1 चाय का चम्मच, नमक 1 चाय का चम्मच, हल्दी 1 चाय का चम्मच, धनिया पाउडर 1 चाय का चम्मच और चाट मसाला 1 चाय का चम्मच। तो नाजरीन, आइए इसको स्टार्ट करते हैं। नाज़रीन, अब हमने जो ड्रम स्टिक्स थी उनको लेके पहले अच्छी तरह धो लिए, वॉश कर लिए। उसके बाद हम अब इस पे कट्स लगाएंगे इस तरीके से, ताकि जो हमारे मसाले हैं वो इसमें अच्छी तरह जज्ब हो जाए, मिक्स हो जाएं और उसका एक अच्छा सा टेस्ट बनकर सामने आए। तो इस तरीके से नाज़रीन हम दोनों साइडों पे ड्रम स्टिक्स के कट्स लगाएंगे और डीप कट्स लगाएंगे नाज़रीन, ताकि मसाला अंदर तक चला जाए। नाज़रीन, ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है ड्रम स्टिक की और बच्चों बड़ों सब में बहुत मकबूल है। इसको एज अ स्नैक्स खा सकते हैं, नाश्ते में, ब्रंच में, और कोई भी दावत हो उसमें भी आप बना के इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आसानी से बन जाती है घर के मसालों से, और थोड़े से चाइनीज़ मसाले इसमें डलते हैं। लीजिए नाज़रीन, हमने इनको कट्स लगा दिए बहुत अच्छी तरीके से। अब हम इसकी जो मसाले लिए थे उसकी एक मैरिनेशन तैयार करेंगे। हमने दही लिया नाजरीन, तकरीबन 2 से 3 बड़े खाने के चम्मच हमने दही ली नाजरीन, एक बाउल में। उसमें फिर नाजरीन हमने ओरिगानो शामिल किया 1 चाय का चम्मच। फिर हमने काली मिर्च ली 1 चाय का चम्मच नाजरीन। कुटी हुई लाल मिर्चें ली नाजरीन हमने 1 चाय का चम्मच। नमक लिया हमने 1.25 चाय का चम्मच। हल्दी ली हमने 1 पौना चाय का चम्मच। धनिया पाउडर लिया हमने दरदरा 1 चाय का चम्मच। फिर हमने हल्दी अदरक और लहसुन का पाउडर लिया 1 चाय का चम्मच। फिर सिरका लिया हमने 3 चाय के चम्मच। फिर हमने ओएस्टर सॉस ली नाजरीन 1 चाय का चम्मच। फिर साथ में हमने चिली सॉस ली 1 चाय का चम्मच। नाजरीन, इन सब चीज़ों को हमने एक जगह पे जमा किया है और अब हमने उसमें केचप लेंगे तकरीबन 3 से 4 खाने के चम्मच। नाजरीन, अब इस मसाले को हम अच्छी तरह इसमें मिक्स करेंगे और एक थिक सा इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। कोशिश कीजिएगा अच्छी तरह इसको मिक्स करें ताकि सब चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं और एक बहुत अच्छा इसका टेस्ट जो है वो बनकर सामने आए। अब नाजरीन, इसमें हम 2 से 3 अदद नींबू जो हैं उनका जूस शामिल करेंगे। अगर आप टीस्पून का हिसाब लगाएं तो 3 से 4 जो है अपना टेबल स्पून वो हम इसमें डालेंगे। उसके बाद 2 से 3 चम्मच हम कुकिंग ऑयल का इसमें शामिल करेंगे और उसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। नाज़रीन, हमने ड्रम स्टिक का बैटर तैयार कर लिया। अब एक बाउल में ड्रम स्टिक्स को लेके ये सारा बैटर उस पर हम उसके शामिल करेंगे उस पर, और उसको हाथ की मदद से अच्छी तरह इसके जो पोर्स हैं और जो हमने कट्स लगाए थे उसमें अच्छी तरह इसकी फिलिंग कर देंगे नाजरीन, ताकि मसाला इसमें अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए
और आप जब खाएं तो आपको उसका मज़ा आए। बहुत अच्छे से नाज़रीन इसको आपने मिक्स करना है, अच्छी तरीके से हर पीस पे लग जाए मसाला। ये नाज़रीन बिल्कुल डिफरेंट रेसिपी है जो मैं आपके लिए आज लेकर आया हूँ, और उम्मीद है आप इसको बना के ट्राई करेंगे, खुद भी खाएंगे, घर के बच्चों को भी खिलाएंगे, और इन्जॉय कर कीजिएगा इसको ज़रूर, और फिर मुझे फीडबैक दीजिएगा। नाज़रीन, हमारा चैनल अगर आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और लाइक करें, शेयर करें। नाज़रीन, इसको बैटर को हमने अच्छी तरह इस पर लगा दिया है, ये देखें बहुत अच्छे से हमने इसको इस पर लगा के मैरिनेट कर दिया था। अब नाज़रीन एक बड़ी पतीली हम लेंगे और उस पर हम बटर पेपर शामिल रख, उसके अंदर 2 अदद बटर पेपर लगाएंगे इस तरीके से। नाज़रीन, पानी शानी का कोई इस्तेमाल नहीं है इसमें। 2 बटर पेपर इसमें अच्छी तरह से लगा लिए। इसको लगाने का मकसद नाज़रीन ये है कि चिकन इसके सरफेस पे चिपके नहीं। इसके ऊपर जो मैरिनेटेड चिकन है नाज़रीन, इसको हमने तकरीबन आधा घंटा फ्रिज में मैरिनेट करके रखा था। उसके बाद अब हम इसको निकाल कर इसमें पतीली में लगा रहे हैं। ये देखिए नाज़रीन, बहुत अच्छे से कोशिश कीजिएगा कि सारे पीस अलग अलग हों, एक के ऊपर एक ना आए, ताकि उसकी जो कुकिंग है वो सही तरीके से हो, प्रॉपरली हो, और वो अच्छी तरीके से गले। नाज़रीन, ये जो रेसिपी है ये 1 से 1.5 किलो तक ड्रम स्टिक के हिसाब से मैंने आपको उसकी रेसिपी बताई है। अगर आपको उन्हें ज़्यादा तादाद में बनाना है तो आप उसके मुताबिक, चिकन के मुताबिक मसाले जात जो हैं उसमें कमी और ज़्यादती कर सकते हैं। नाज़रीन, अब इसको अच्छी तरीके से ऊपर जब हमने सारी ड्रम स्टिक्स रख ली, उसके बाद बटर पेपर लेके उसको ऊपर से कवर कर देंगे, और आप इसको ढक के नाज़रीन हल्की आंच पे, बिल्कुल लो आंच फ्लेम पे बनाएंगे। नाज़रीन, ये देखिए तकरीबन 15 मिनट हमने इसको लो फ्लेम पे पकाया, तो अब इसकी ये पोजीशन है, यानी कि मसाले अच्छी तरह हो गए और कुक चिकन जो है हाफ ऑलमोस्ट डन हो गए, गल गया है। लिहाजा नाज़रीन इस पोजीशन में अब हम इसको निकालेंगे इस डिश से, चिकन को अलग कर लेंगे ड्रम स्टिक्स को, और एक उसमें कढ़ाई में कुकिंग ऑयल लेंगे नाज़रीन। उसको गर्म करके हम ये कुकिंग ऑयल में ये वाला जो हमारा हाफ डन ड्रम स्टिक्स थी उनको शामिल करेंगे। नाज़रीन, ऐसा करने से आपको एक बहुत ही अच्छा और डिफरेंट टेस्ट मिलेगा। आप हमारी रिकमेंडेशन पे ये ज़रूर बनाइएगा, इंशाल्लाह आप इसको बार बार बनाएंगे। ऑयल गरम करके नाज़रीन हम ये सारी ड्रम स्टिक्स जो हाफ डन है उसको इसमें शामिल कर देंगे, और इसको डीप फ्राई करना है नाज़रीन आपने। ये देखिए नाज़रीन, सारी ड्रम स्टिक्स हमने इसमें ऑयल में शामिल कर दी हैं, और इसको तकरीबन हम 10 से 15 मिनट सिंगल साइड पे पकाएंगे। उसके बाद फिर हम इसकी साइड्स जो हैं वो चेंज करेंगे, ताकि दोनों साइड से ये अच्छी तरीके से पक भी जाएं और एक डिफरेंट सा कलर भी आ जाए इनके ऊपर। बहुत अच्छी खुशबू नाज़रीन इसकी आ रही है, पूरे घर में फैली हुई। नाज़रीन, ये देखें बड़ी ज़बरदस्त किस्म की हमारी चिकन स्टीम ड्रम स्टिक जो हैं वो ऑलमोस्ट रेडी हो गई हैं नाज़रीन। अब ये देखिए, ये देखिए नाज़रीन, गोश्त भी हमारा गल गया है। अब हम इसको, जो उसका बैटर बचा हुआ था नाज़रीन, उसको हमने एक बाउल में ले लिया था, और उस बैटर में हम इसको शामिल कर लेंगे। जो रिमेनिंग बैटर था नाज़रीन इसका, उसमें हम ये ड्रम स्टिक्स शामिल करेंगे, और इसमें नाज़रीन हम ड्रम स्टिक्स को शामिल करने के बाद हरा धनिया जो है उसका बारीक चॉप करके वो इसके ऊपर हम स्प्रिंकल, ये देखिए नाज़रीन, ये हमने ये देखिए इस तरह हमने जो ड्रम स्टिक्स हैं वो मसाले में शामिल किया, और ऊपर से हरा धनिया को बारीक काट के वो इस पर शामिल कर लिया। अब हम इसको टॉस करेंगे अच्छी तरह, ताकि ये मसाले और हरा धनिया जो है वो ड्रम स्टिक के साथ अच्छी तरीके से जज्ब हो जाए, इस पर चिपक जाए।
नाज़रीन, तो आज की हमारी रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकॉन दबा के हमें बताएं। तो आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट टाइम किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।